नमस्कार दोस्तों, आज मैंने प्रेस्टीज का हैंड मिक्सर लिया है। PHM 2.0 मॉडल है, 300 वाट का है ये और इसका MRP 2395 रुपये है, लेकिन मुझे ऑनलाइन ये 2000 का मिला है। इसको हम अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं क्या क्या मिला है। और इसमें 2 अटैचमेंट हैं। इसकी 1 ईयर वारंटी है और ये हैंड मिक्सर पर्पल कलर का है। इसमें 3 स्पीड कंट्रोल है। अटैचमेंट को ओपन करते हैं और लगा करके एक बार चेक करते हैं कैसा काम करता है।